His divine grace, Sahajaravinda Bhakti Vedanta Swami Shri Prabhupada Ki Ananta Koti Varshavinda Ki Jai, Shri Shri Radha Gopulananda Ki Jai, Shri Shri Gaurvitai Ki Jai, Shri Shri Jagannath Baladev Subhadra Mai Ki Jai, Shri Jagannath Rath Yatra Mahotsav Ki Jai, Vidai Gaur Premanande, Samaveda Bhaktavinda Ki Jai, Samaveda Bhaktavinda Ki Jai, Samaveda Bhaktavinda Ki Jai, Shri Shri Guru Gauranga Ki Jai. Om Jnana Timirandhasya Jnana Janshalakaya Chakshuram Nigatam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vande Aham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Guru Vaishnavanscha Shri Rupam Sagrajatam Sagana Raghunathanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Shri Mate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarine Mukam Karoti Vacharam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurum Dinatarinam Vanchakalpataru Vyascha Kripasindhu Vrevacha Padinanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namine Gaurat Vishe Namaha Panchatatvatmakam Krishnam Bhaktarupa Sarupakam Bhaktavataram Bhaktakhyam Namami Bhakta Shaktikam Aradhyo Bhagavan Rajeshatanayas Radhama Vrindavanam Kachidupasana Vrajavato Vargena Yakalpita Srimad Bhagavatam Pramanamavalam Prema Pumato Mahan Shri Chaitanya Mahaprabhur Matamidam Tattadara Naparaha He Krishna Karuna Sindho Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Sadhi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Jagannath Puri Dham Mein भगवान श्री जगन्नाथ निवास करते हैं ब्रह्मा जी के आयु के दूसरे भाग में द्विपरार्ध में जगन्नाथ भगवान संपूर्ण ब्रह्मांड पर
अपनी ऐश्वर्य अपनी प्रेम अपनी कृपा बरसाते हैं। ब्रह्मा जी के पहले परार्ध में उनके जीवन के पहले आधे भाग में नील माधव भगवान विराजमान रहते हैं और उनके आयु के दूसरे भाग में भगवान जगन्नाथ। तो भगवान जगन्नाथ की भूमिका उनका स्थान बहुत ही महत्वपूर्ण है और वास्तव में वह ही जगत के नाथ। जगन्नाथ पुरी में निवास करते हैं और अनादि काल से बहुत लंबे समय से उनकी उपासना बड़े प्रेम से हो रही है। जब श्री चैतन्य महाप्रभु ने संन्यास लिया तो ये प्रश्न आया कि उनको संन्यास के बाद कहाँ रहना चाहिए। हालांकि नवद्वीप के सारे भक्त श्री चैतन्य महाप्रभु से बहुत प्रेम करते थे, उनसे बहुत ही आसक्त थे, परंतु वो जानते थे कि संन्यास लेने के बाद एक सन्यासी अपने गांव में नहीं रह सकता, अपने रिश्तेदारों के बीच में नहीं रह सकता। चैतन्य महाप्रभु ने जब उनके भक्तों की आसक्ति देखी उनके प्रति, तो उन्होंने कहा कि ये जो द्वंद्व मेरे जीवन में है इसका कोई समाधान आप कीजिए। आप सबके साथ में रहना चाहता हूं फिर भी नहीं रह सकता, तो कोई ऐसे एक सुझाव दीजिए जिसके फलस्वरूप मैं आपसे दूर भी न रहूं और मैं निंदा का पात्र भी न बनूं, क्योंकि यदि मैं आपके बीच में नवद्वीप में रहा तो लोग मेरी निंदा करेंगे, कहेंगे कि सन्यासी होने के बाद भी अपने गांव में निवास कर रहे हैं, ये अपने रिश्तेदारों के बीच में उठते बैठते हैं, तो कैसे मैं निंदा से बचूं और आपका संग भी प्राप्त करूं, ये कैसे हो सकता है आप बताइए। तब चर्चाएं हुई भक्तों के बीच में। सची माता कहने लगी कि मैं तो केवल निमाय का सुख चाहती हूं, और हां यदि यहां रह के निमाय की निंदा हो और अवश्य होगी तो फिर निमाय को यहां नहीं रहना चाहिए, परंतु वृंदावन तो बहुत दूर है। जब चैतन्य महाप्रभु ने संन्यास लिया तो पहले उनका नाम निमाय था, निमाय पंडित, और संन्यास दीक्षा के बाद उनका नाम हुआ श्री कृष्ण चैतन्य। तो वो पहले वृंदावन जाना चाहते थे, परंतु जब जान लिया उन्होंने कि सची माता और अन्य भक्त बहुत दुखी होंगे, तो उन्होंने वृंदावन जाने से अपना मन बदल लिया। तो सची माता कह रही थी कि एक उपाय अच्छा है, वो ये है कि आप निमाय जगन्नाथ पुरी में रहे। जगन्नाथ पुरी और नवद्वीप दोनों ही एक ही घर के दो कमरों के समान है, क्योंकि लोग आया जाया करते हैं। नवद्वीप से प्रति वर्ष लोग जगन्नाथ पुरी जाते हैं यात्रा के लिए, फिर लौट के आते हैं। इस तरह से हम निमाय को देखते रह पाएंगे, खबर लेते रहेंगे, संग मिलेगा। मैं तो नवद्वीप छोड़कर नहीं जा सकती, परंतु आप सब जा सकते हो। और सची माता ने एक निवेदन किया, क्योंकि ये चर्चा जब हो रही थी ये शांतिपुर में हो रही थी जो कि अद्वैत आचार्य का निवास स्थान है। संन्यास तो लिया महाप्रभु ने काटवा नाम के गांव में। अब गौरवचंद्र प्रभु के परिवार से इसका कोई संबंध है या नहीं हमें पता नहीं, लेकिन गांव का नाम है काटवा। तो काटवा गांव में संन्यास लेने के बाद भाव विभोर अवस्था में वो वृंदावन की ओर चल पड़े, परंतु नित्यानंद प्रभु ने थोड़ी युक्ति से वृंदावन उनको न ले जाकर वो शांतिपुर ले आए। तब महाप्रभु को पता चला कि मेरे साथ क्या धोखा हुआ है, दिव्य धोखा हुआ है। तब ये सारी चर्चाएं हो रही थी।
तो सची माता ने निवेदन किया कि जब तक महाप्रभु जब तक निमा यहाँ रहेंगे, मेरा निवेदन है आप सभी कृपा मेरे ऊपर कीजिए कि मेरे अतिरिक्त और कोई भी प्रसाद नहीं बनाएगा निमाई के लिए, और यदि यहां से जाना है तो वृंदावन न जाकर जगन्नाथपुरी जाए। जगन्नाथपुरी और वृंदावन में कोई अंतर नहीं है। तो ये प्रस्ताव सबको अच्छा लगा। तो जब महाप्रभु के कानों में ये खबर पहुंची कि ऐसे सची माता का मत है और सारे भक्त भी इसमें सहमत हैं, तो महाप्रभु ने मान ली उस बात को और तुरंत वहां से जगन्नाथपुरी की ओर निकल पड़े। तो महाप्रभु का संबंध जगन्नाथपुरी से बहुत गहरा है। जब हम जगन्नाथ भगवान की चर्चा करेंगे तो अवश्य श्री चैतन्य महाप्रभु की चर्चा तो हमें करनी ही करनी है, और जब चैतन्य महाप्रभु की चर्चा करते हैं तो मध्य लीला और अंत लीला में जगन्नाथ भगवान की चर्चा भी तो हो रही होनी है। तो फिर निकल पड़े चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथपुरी के लिए। उनके साथ में चार भक्त थे। अद्वैत आचार्य ने चार भक्तों को नियुक्त किया चैतन्य महाप्रभु के साथ जाने के लिए। नित्यानंद प्रभु थे, दामोदर पंडित, जगदानंद पंडित और मुकुंद दत्त। तो ये चार भक्त महाप्रभु के साथ निकल पड़े। चलते चलते पैदल जा रहे थे, तो चलते चलते उड़ीसा के प्रांत में आए। उड़ीसा में रेमुना में आए, बालेश्वर के पास में, जहां की खीर चोरा गोपीनाथ नाम का प्रसिद्ध मंदिर है। वहां पर नित्यानंद प्रभु ने सारे उपस्थित भक्तों को, जिनमें श्री चैतन्य महाप्रभु भी उपस्थित थे, माधवेंद्र पुरी की कथा सुनाई और कैसे इस विग्रह का नाम गोपीनाथ से खीर चोरा गोपीनाथ बन गया। सभी ने इस कथा का पूरा पूरा स्वाद लिया, और फिर महाप्रसाद भी वहां का जो अमृत केली के नाम से विख्यात है उसको भी उन्होंने चखा, इसका सेवन किया। आगे चलते चलते पुरी की ओर वो पहुंचे कटक में। कटक के बाहर साक्षी गोपाल का प्रसिद्ध मंदिर है। वहां स्वयं श्री चैतन्य महाप्रभु ने साक्षी गोपाल की कथा भक्तों को सुनाई है। वहां से आगे चलते चलते भुवनेश्वर में आए। भगवान शिव के मंदिर हैं अनेक, वहां पे उनमें दर्शन किया। वहां पास में भरगी नदी है, उसमें चैतन्य महाप्रभु जब स्नान करने गए और अन्य शिव मंदिरों में दर्शन करने गए, तो उन्होंने अपना संन्यास दंड जो है वो नित्यानंद प्रभु को दिया रखवाली की। इसके रखवाली कीजिए, मैं स्नान करके दर्शन करके आया। तो नित्यानंद प्रभु ने क्या किया संन्यास दंड के साथ, उनको उसके उस दंड के तीन टुकड़े कर दिए और भरगी नदी में उसको फेंक दिए। क्यों ऐसे किए ये भी एक रहस्य है। वैसे किसी को भी अच्छा नहीं लगा था कि निमाई पंडित ने संन्यास लिया है। वो चाहते थे कि वो सदैव नवद्वीप में ही रहें और उनका संग नवद्वीप के भक्तों को देते रहें। और दूसरी बात, अब उनके लंबे लंबे बाल थे, बहुत ही सुंदर घुंघराले बाल थे, अब वो सब कट गए। ये देखकर भी नवद्वीप के भक्तों को बहुत दुख हुआ। नित्यानंद प्रभु का दुख विशेष ये था कि ये तो स्वयं श्री कृष्ण है, इनको संन्यास लेने की क्या आवश्यकता है, क्योंकि सन्यासी को तपस्या करना होता है और ये तो भगवान है, भगवान को तपस्या करने की कोई आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। और मैं नहीं मानता कि ये संन्यास दंड लें और संन्यास आश्रम स्वीकार करें, लेकिन क्या करें, स्वतंत्र है भगवान, उन्होंने अपना निर्णय लिया है, संन्यास आश्रम स्वीकार कर लिया। फिर भी महाप्रभु नित्यानंद प्रभु के बीच में एक संबंध और भाव कुछ निराला ही था, आखिर दोनों कृष्ण बलराम जो है। तो नित्यानंद प्रभु ने सोचा कि ये चैतन्य महाप्रभु ने ठीक है संन्यास आश्रम ग्रहण कर लिया, अब क्या कर सकते हैं, परंतु संन्यास दंड ये मेरे हाथ में,
अब मैं नहीं चाहता कि वो सन्यास दंड लेकर घूमे, क्योंकि चलो सन्यास ले लिया, उन्होंने स्वीकार कर लिया। अब वैदिक ग्रंथों में ऐसे बताया जाता है कि सन्यास आश्रम के चार स्तर होते हैं, और इन चार स्तरों में परमहंस जो होते हैं वो सबसे श्रेष्ठ स्तर होता है, कुटीचक, बहुदक, परिव्राजकाचार्य और परमहंस। शुरुआत में सन्यासी जो है वो अपने गांव के बाहर रहता है और गांव से प्रसाद आता है, और फिर आगे चल के बहुदक अवस्था में वो प्रसाद भी गांव से नहीं लेता है, परिव्राजकाचार्य अवस्था में फिर वो गांव को छोड़ देता है और भ्रमण करने लगता है, सब जगह प्रचार करता है, और परमहंस की अवस्था में वो दिव्य अवस्था को प्राप्त कर लेता है, और इसलिए वो दंड आदि भी नहीं ले जाता साथ में। वैसे आधुनिक काल में दंड ले जाना वगैरह थोड़ी कठिनाई की बात है, हम भी दंड कई बार नहीं ले जाते हैं। एक कारण ये है कि बहुत ज्यादा ध्यान आकर्षित होता है, फिर लोग दंड को देखते हैं, आते हैं, और आजकल हवाई जहाज इत्यादि में जाना, रेलगाड़ी में जाना दंड लेकर खो जाते हैं, लोग जाने नहीं देते, हवाई अड्डे पे वो लोग शिकायत करते हैं, नहीं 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 ये नहीं ले जा सकते, सुरक्षा के खतरे होते हैं, कई बार ज्यादा शुल्क देना पड़ता है, एक बार हमें 7,000 रुपए देने पड़े। हमने कहा ये 1 किलो का दंड है, इसके लिए आप 7,000 रुपए ले रहे, इतना बड़ी रकम, तो इस कारण से कभी कभी हम नहीं ले जाते हैं। परंतु साधारणतः जब तक व्यक्ति परमहंस अवस्था में नहीं पहुंचता है तो उसे दंड साथ में रखना चाहिए। तो नित्यानंद प्रभु ने सोचा कि चैतन्य महाप्रभु को दंड ले जाने की क्या जरूरत है, वो तो स्वयं भगवान है, सन्यास भी लेने की आवश्यकता नहीं है, परंतु सन्यास जब ले लिया है तो कम से कम परमहंस तो है तो दंड नहीं लेना चाहिए। तो उनका थोड़ा सा एक दिव्य गुस्सा था, इसलिए उन्होंने सन्यास दंड तोड़ दिया, 3 भाग कर लिए उसके, 3 टुकड़े करके नदी में फेंक दिए। अब महाप्रभु बड़े भाव विभोर अवस्था में थे, तो उनको याद नहीं रहा कि सन्यास दंड मैंने नित्यानंद प्रभु को दिया है और ये दंड कहाँ है। तो चलते चलते फिर वो पहुंचे जगन्नाथ पुरी के निकट, लगभग 10 किलोमीटर दूर। 10 किलोमीटर दूर से ही जगन्नाथ मंदिर दिखाई पड़ता है, जगन्नाथ मंदिर का जो शिखर है और इसके ऊपर जो चक्र है वो दिखाई पड़ता है। तो जैसे ही चैतन्य महाप्रभु ने मंदिर का दर्शन किया दूर से, वो भाव विभोर हो गए और बड़े हर्षोल्लास से दिव्योन्माद में कीर्तन और नृत्य करने लगे। प्रणाम तो किया उन्होंने दंडवत प्रणाम, और उठ के फिर बहुत जोर जोर से कीर्तन करने लगे, और दिव्य आनंद के लक्षण उनके दिव्य शरीर में प्रकट होने लगे। तो उनके इस भाव को देखकर जो उनके साथ में 4 भक्त थे वो भी प्रभावित हो गए, वो भी जोर जोर से कीर्तन करने लगे और नृत्य करने लगे। इस तरह से कीर्तन नृत्य करते करते वो जगन्नाथ पुरी की ओर चलते गए। यद्यपि अंतर उस समय केवल 10 किलोमीटर का था, कविराज गोस्वामी ऐसे बताते हैं कि उन्हें ऐसे प्रतीत हो रहा था कि जगन्नाथ पुरी मंदिर कब आएगा कब आएगा, हम पहुंच ही नहीं रहे हैं। उनको लग रहा था कि हजारों किलोमीटर का अंतर है। ऐसे चलते चलते फिर वो अठर नाला में आए, जो जगन्नाथ पुरी का द्वार है, और वहां पर चैतन्य महाप्रभु ने नित्यानंद प्रभु से पूछा कि अरे मेरा दंड जरा दे देना। अब नित्यानंद प्रभु क्या कहते, उन्होंने कहा कि ने हुआ ये कि आप जब कीर्तन कर रहे थे ना, इतने प्रेमावेश में आ गए आप नृत्य भी कर रहे थे, मैं आपको संभालने के लिए गया और आप गिर पड़े, मेरे ऊपर गिर पड़े, हम दोनों गिरे और हमारे नीचे ये दंड आ गया, और इस तरह से दंड टूट गया।
तो मैं क्या करूं बताइए, अभी आप जो भी दंड देना चाहें आप दे सकते हैं, वो दंड तो नहीं रहा लेकिन ये दंड आप मुझे दे दीजिए, आपको जो देना है। अंदर से महाप्रभु प्रसन्न हुए परंतु बाहर से उन्होंने अपना रोष प्रदर्शित किया और कहने लगे, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आप सबको बहुत आभारी हूं कि आप सब मुझे यहां भगवान जगन्नाथ के स्थान में ले आए हैं, परंतु मेरा संन्यास दंडा आपने खो दिया तो इसलिए मैं आपके साथ में नहीं जाऊंगा, या तो आप मेरे आगे चलो या तो आप मेरे पीछे चलो, मैं अकेले चलते हुए जाऊंगा अभी मंदिर तक। तो मुकुंद दत्त ने कहा कि प्रभु आप आगे चलिए, हम आपके पीछे पीछे आएंगे। अब जिस स्थान में ये संन्यास दंड तोड़ा गया, जिस उस स्थान बहुत ही प्रसिद्ध है गौड़ी वैष्णवों के लिए, वो नदी का नाम पहले था भड़गी नदी, लेकिन इस लीला के बाद इस नदी का स्थान नाम हो गया दंड भांगा नदी। भांगा मतलब तोड़ना। जिस नदी में नित्यानंद प्रभु ने चैतन्य महाप्रभु के संन्यास दंड को तोड़कर उसके टुकड़े उस नदी में फेंक दिए थे, तो उस नदी का नाम हो गया दंड भांगा नदी। तो खैर वहां से फिर आगे महाप्रभु चलते गए, बहुत तेजी से तेज गति से महाप्रभु चलते गए आगे, और बाकी भक्त वो भी चल रहे थे तेजी से लेकिन वो बहुत पीछे रह गए। तो महाप्रभु इतने आतुर थे भगवान जगन्नाथ का दर्शन करने के लिए कि वो शीघ्र ही जगन्नाथ मंदिर में आ पहुंचे, और जगन्नाथ भगवान के विग्रह के सामने आए तो भाव भोर होकर वो उन्होंने दर्शन किया भगवान जगन्नाथ के सुंदर मुखारविंद का, और फिर वो गिर पड़े बेहोश होकर। भगवान जगन्नाथ के सौंदर्य को देखकर उनके अंदर ऐसी भावनाएं उत्पन्न हुई कि उनको वो सहन नहीं कर पाए, इसीलिए बेहोश अवस्था में वो गिर पड़े। वहां एक चौकीदार था, तो वो चौकीदार ने जब उस चौकीदार ने देखा महाप्रभु को तो समझ नहीं पाए कि ये कौन है और ये जो लक्षण है ये कौन से लक्षण है, किस चीज के लक्षण है, और कृष्ण प्रेम क्या होता है, नहीं जानता था वो चौकीदार। उसने सोचा ये पागल व्यक्ति है, तो उसको फिर अपने दंड से वो प्रहार करना चाह रहा था, लेकिन ठीक उसी समय वहां पर महाराज प्रताप रुद्र जो वहां के राजा थे, उनके राज्य के सबसे बड़े जो पंडित थे जिनका नाम था सार्वभौम भट्टाचार्य, वो वहां पर पहुंचे दैव से। उन्होंने देखा कि चौकीदार प्रहार करने जा रहा है इस सन्यासी के ऊपर, तो बहुत ही आश्चर्यचकित हो गए देखकर, और गुस्सा आ गया उनको, अरे नहीं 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 क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, ये सन्यासी है और तुम इस तरह से प्रहार करने जा रहे हो। तो फिर उठाकर पहले देखा वहां सोए हुए हैं या बेहोश अवस्था में पड़े हैं ये सन्यासी। तो चैतन्य महाप्रभु की इस दशा को देखकर सार्वभौम भट्टाचार्य विस्मित हो गए। ऐसे जो कृष्ण प्रेम के लक्षण थे उन्होंने कभी नहीं देखे थे। हालांकि वो इस समय मायावादी थे, फिर भी शास्त्रों का इतना ज्ञान उनको गहरा था कि वो पहचान पाए कि ये कृष्ण प्रेम के ये लक्षण है और ये साधारण कृष्ण प्रेम नहीं है। ऐसे जो प्रेम के लक्षण हैं, वो केवल भगवान के नित्य सिद्ध पार्षदों में पाए जा सकते हैं। ये सन्यासी कोई साधारण सन्यासी नहीं है, बड़े अद्भुत लक्षण इसमें दिखाई पड़ रहे हैं। तो जब महाप्रभु ऐसे ही पड़े थे मंदिर में, जगमोहन में, जगमोहन वो स्थान है जहां खड़े होकर हम दर्शन करते हैं भगवान का, तो कोई उन्होंने देखा कि हिल नहीं रहे हैं तो चिंतित हो गए, कहीं इन्होंने प्राण तो नहीं त्याग दिया। तो उन्होंने रुई लिया, कपास लिया और वो नाक के पास में रख लिया
और देखा कि कपास थोड़ा हिल रहा है। इससे उनके हृदय में थोड़ी आशा हुई कि हाँ ये अभी तक जीवित है। और काफी लंबे समय तक जब होश नहीं आया चैतन्य महाप्रभु को, तो उस चौकीदार के साथ और अन्य जो भक्त वहां उपस्थित थे, दर्शनार्थी आए हुए थे, उनके साथ उन्होंने चैतन्य महाप्रभु को उठाकर वो अपने घर में ले गए, तब ताकि वहां उनका उपचार हो जाए, वहां ठीक से उनका ख्याल रखा जाए। उधर नित्यानंद प्रभु और मुकुंद दत्त, जगदानंद पंडित और दामोदर पंडित पीछे पीछे चलते चलते आ रहे थे। जब वो सिंह द्वार पहुंचे, जो कि जगन्नाथ मंदिर का मुख्य द्वार है, तो वहां लोग बातचीत कर रहे थे और ये कह रहे थे कि अरे आपको पता है एक सन्यासी आए थे और भगवान जगन्नाथ का दर्शन करके वो बेहोश होकर गिर पड़े और सार्वभौम भट्टाचार्य उनको ले गए अपने घर में। तो ये चारों भक्त जो थे पूछताछ कर रहे थे और उन्होंने जानकारी प्राप्त की, तब उनको पता चला कि यही चैतन्य महाप्रभु होंगे। तो फिर वो चैतन्य और सार्वभौम भट्टाचार्य के घर में गए। वहां पे गोपीनाथ आचार्य उनको ले गए थे, तो गोपीनाथ आचार्य को भी बड़ा आनंद हुआ चैतन्य महाप्रभु का दर्शन करके। फिर महाप्रभु ठीक ठाक हैं ये देखकर ये चारों फिर दर्शन करने के लिए जगन्नाथ मंदिर में गए। नित्यानंद प्रभु ने जब भगवान जगन्नाथ का दर्शन किया, वो भी भाव विभोर हो गए, वो भी बेहोश होने वाले ही थे, परंतु अन्य भक्तों ने उनको संभाल लिया, उनको पकड़ लिया। नित्यानंद प्रभु ने भी अपने आप को संभाल लिया और फिर वो वापस चले आए। चैतन्य महाप्रभु के कानों में जोर जोर से महामंत्र का उच्चारण किया, तब बाह्य चेतना पुनः चैतन्य महाप्रभु में आ गई। तो ये पहला दर्शन था श्री चैतन्य महाप्रभु का भगवान जगन्नाथ का। और ऐसे थोड़े दिन बीत गए। इन दिनों में सार्वभौम भट्टाचार्य ने सोचा कि ये सन्यासी है, इतने कम आयु का है, केवल 24 वर्ष का लड़का है ये, परंतु इतना सुंदर है, तो मुझे चिंता है कि क्या ही अपने सन्यास व्रत का पालन कर पाएगा, ये बहुत मुश्किल है। इसलिए मुझे इस सन्यासी युवक सन्यासी को वेदांत का उपदेश देना होगा। तो फिर वो उसे उन्हें ले गए अपने घर में और चैतन्य महाप्रभु से कहने लगे कि आपने भारतीय संप्रदाय में दीक्षा ली है, ये भारतीय संप्रदाय जो है इतना श्रेष्ठ संप्रदाय नहीं माना जाता, मैं तुम्हें 7 दिन लगातार वेदांत का उपदेश करूंगा, उसके बाद चाहिए तो मैं एक श्रेष्ठ संप्रदाय में दीक्षा दिलाने के लिए मैं व्यवस्था कर सकता हूं। तो चैतन्य महाप्रभु ने कहा आप मेरे पिता और गुरु तुल्य हैं, आप मुझे वेदांत का उपदेश करना चाहते हैं तो ठीक है। तो ऐसे लगातार 7 दिन महाप्रभु वहां पर सुनते रहे, एक शब्द भी उन्होंने नहीं कहा। और अंत में ये बहुत सुंदर लीला है, सार्वभौम भट्टाचार्य एक वैष्णव बन गए, कृष्ण भक्त बन गए। तो खैर ऐसे महाप्रभु थोड़े दिनों तक वहां रहे जगन्नाथ पुरी में, प्रतिदिन जगन्नाथ भगवान का दर्शन करने जाते थे। और फिर उन्होंने तय कर लिया कि मुझे दक्षिण भारत में तीर्थ यात्रा के लिए जाना है। तो काल कृष्णदास नाम के भक्त को चुना गया जो कि चैतन्य महाप्रभु के साथ में जाए। चैतन्य महाप्रभु कई महीनों तक तीर्थ यात्रा में रहे और फिर जब वापस लौट के आए और खबर नवद्वीप पर पहुंची कि महाप्रभु अब वापस जगन्नाथपुरी आए हैं, तो सारे भक्त बहुत प्रसन्न हुए। चातुर्मास के समय नवद्वीप से सारे भक्त जगन्नाथपुरी आए महाप्रभु का और भगवान जगन्नाथ का संग प्राप्त करने के लिए। और ये उसके बाद इस साल के बाद प्रतिवर्ष नवद्वीप के भक्त चातुर्मास के समय आया करते थे। चैतन्य महाप्रभु उनके साथ में रहते थे,
कीर्तन करते थे, दर्शन करते थे। तो जब पहली बार ऐसे नवद्वीप के भक्त इतनी बड़ी संख्या में आए महाप्रभु का दर्शन करने के लिए, तो काफी विस्तार में कृष्णदास कविराज गोस्वामी ने वर्णन किया है इस लीला का। महाप्रभु बहुत प्रसन्न हुए। महाराज प्रताप रुद्र ने आदेश दिया कि सारे भक्तों के लिए व्यवस्था अच्छे ढंग से की जाए। ये सारे वैष्णव अतिथि थे, पिछले कई रविवारों से हम अतिथि सेवा की चर्चा करते आए हैं। तो महाराज प्रताप रुद्र ने देखा कि ये सारे बंगाल के वैष्णव आए हैं, ये हमारे अतिथि हैं, हमारा सौभाग्य है कि ये हमारे पास आए हैं। अब हमारा कर्तव्य है कि इनका देखभाल हम ठीक से करें। तो काशी मिश्र से उन्होंने कहा कि अच्छी व्यवस्था सारे भक्तों के लिए कीजिए। तो निवास स्थान सब जगह ठीक ठाक हुए, प्रसाद की व्यवस्था हो गई और फिर जगन्नाथ मंदिर में दर्शन करने का समय आया। सबसे पहले सारे भक्त महाप्रभु का दर्शन करने आए, फिर महाप्रभु के साथ में वो दर्शन करने गए और महाप्रभु ने बड़े आनंद से भक्तों के साथ दर्शन किया भगवान जगन्नाथ का। और फिर महाप्रभु ने कीर्तन शुरू किया और कीर्तन करते करते जितने भी भक्त थे, फिर उन्होंने कीर्तन के चार दल बनाए। हर एक दल में 8 भक्त थे जो मृदंग बजा रहे थे। तो 4 दल और हर एक दल में 8 मृदंग, तो कुल मिलाकर 32 मृदंग। जेम्बे नहीं था और कोई चीज नहीं थी, केवल मृदंग थे और 8 मृदंग एक दल में, और एक दल में 32 करताल। तो ऐसे देखिए 32 × 4 इतने करताल बज रहे थे और हर एक दल में एक एक मुख्य नृत्य करने वाले भक्त थे। कौन से थे वो भक्त? नित्यानंद प्रभु, अद्वैत आचार्य श्रीवास ठाकुर और वक्रेश्वर पंडित। फिर महाप्रभु मंदिर के बाहर आए और मंदिर की प्रदक्षिणा करने लगे और ये 4 दल जो हैं, कभी इस पास में, कभी आगे, कभी पीछे, इस तरह से महाप्रभु इन 4 दलों के बीच में रहते हुए कीर्तन करते करते, नृत्य करते करते भगवान जगन्नाथ के मंदिर की प्रदक्षिणा करने लगे। इसे बेड़ा कीर्तन लीला कहते हैं, कविराज गोस्वामी ऐसे नाम देते हैं क्योंकि घूम के प्रदक्षिणा करके वो सब कीर्तन कर रहे थे। तो हम कल्पना मात्र कर सकते हैं कि कीर्तन कैसे हुआ होगा, नृत्य कैसे हुआ होगा, वहां वातावरण कैसे हुआ होगा। और वहां उस समय तो कोई उपकरण नहीं थे, ये सब साउंड सिस्टम जो हम ले लेते हैं, माइक्रोफोन, लाउड स्पीकर, ये सब कुछ नहीं था। और कई अद्भुत घटनाएं उस समय हुई। एक अद्भुत घटना ऐसे है कि जब ये चारों जो भक्त हैं जो नृत्य कर रहे थे, अद्वैत आचार्य श्रीवास ठाकुर, नित्यानंद प्रभु और वक्रेश्वर पंडित, अलग अलग दलों में अलग अलग स्थानों पर वो नृत्य कर रहे थे, महाप्रभु उन चारों के बीच में आए। जब महाप्रभु उनको देख रहे थे तो हर एक भक्त को ऐसे लगा कि ये चारों नृत्य करने वाले भक्तों को देख रहे हैं एक साथ। अब 4 लोग जब खड़े हैं हमारे चारों दिशाओं में, हम जब एक व्यक्ति की ओर देखते हैं तो बाकी 3 को लगता है कि हम उनकी ओर नहीं देख रहे हैं, परंतु जब महाप्रभु थे तो उनको लग रहा था कि महाप्रभु चारों की ओर एक साथ देख रहे हैं, जबकि वो अलग अलग दिशाओं में खड़े हैं और नृत्य कर रहे हैं। कविराज गोस्वामी कहते हैं कि जब श्री कृष्ण अपने ग्वालवार मित्रों के साथ में यमुना के तट पर बैठ के गोलाकार में सब भक्तों को बिठाते थे और बीच में बैठते थे, प्रसाद पाते थे, तो सारे ग्वाल वालों को लगता था कि श्री कृष्ण हमारी ओर देख रहे हैं। ये कैसे संभव है? साधारण तरह नहीं संभव है, लेकिन भगवान के लिए असंभव क्या है? कुछ भी नहीं। तो उसी तरह से यहां पर भी
ऐसी अद्भुत लीला हुई, फिर ऐसे धुआंधार कीर्तन हुआ और कीर्तन की ध्वनि ब्रह्मांड के आवरण को छेद करके भगवान वैकुंठ जगत में भी प्रविष्ट हुई। जब जगन्नाथपुरी के निवासियों ने और जो अन्य स्थानों से दर्शनार्थी आए थे, तीर्थयात्री आए थे, उन्होंने जब ये कीर्तन सुना और ये नृत्य देखा तो वो सारे के सारे आश्चर्यचकित हो गए। इस तरह का परिवर्तन सारे लोगों में हो गया। तुरंत इस कीर्तन को सुन के उनके हृदय में भगवान कृष्ण के प्रति प्रेम उत्पन्न हो गया। ऐसी ध्वनि और ऐसे कीर्तन आज तक किसी ने नहीं सुने थे। ये प्रेम कीर्तन साधारण कीर्तन नहीं, ये प्रेम से भरा हुआ कीर्तन था। और श्री श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी बताते हैं कि इस एक दिन के बाद प्रतिदिन ऐसे ही बेड़ा कीर्तन हुआ करता था। लीला चैतन्य महाप्रभु दर्शन करते थे, दर्शन के बाद अपने भक्तों को ले जाके मंदिर की प्रदक्षिणा करते हुए कीर्तन करते थे लंबे समय तक। और कीर्तन समाप्त होने के बाद जब फूलों का भोग चढ़ाया जाता था, फूल अर्पण किए जाते थे भगवान को, तो उस समय फिर से दर्शन करने के लिए महाप्रभु जाते थे। उपल भोग के बाद कीर्तन और फिर दर्शन करने बाद में फिर महाप्रभु जाते थे। तो यह प्रतिदिन ऐसी लीला होती थी। चातुर्मास में सारे भक्त रहे, रथ यात्रा का समय आया और अब जानते हैं कि रथ यात्रा के 15 दिन पहले भगवान जगन्नाथ दर्शन देना बंद कर देते हैं। 15 दिन वो दर्शन नहीं देते हैं, उस समय वो अलालनाथ चले जाते हैं। और उस समय सारे भक्त जो है बहुत दुखी हो जाते हैं क्योंकि वो भगवान जगन्नाथ का दर्शन नहीं ले पाते हैं। चैतन्य महाप्रभु उन दिनों में अलारनाथ चले जाते थे क्योंकि उनको भी सहन नहीं होता था भगवान का विरह है। और इन 15 दिनों में भगवान जगन्नाथ को नया रंग लगाया जाता था। रथ यात्रा के पहले दिन 15 दिन पहले स्नान यात्रा होती है। स्नान यात्रा का महोत्सव बहुत ही बड़ा और महत्वपूर्ण महोत्सव है जगन्नाथपुरी में। और स्नान यात्रा की तिथि पर यहाँ पर ये चर्चा होती है, हमारे मंदिर में भी उत्सव मनाया जाता है। स्नान यात्रा के बाद क्योंकि इतना जल भगवान के शरीर पर आया होता है और ये सब प्राकृतिक पदार्थों से बने हुए सारे रंग होते हैं, रासायनिक पदार्थों से नहीं, इसलिए रंग सारे धुल जाते हैं। तो भगवान जगन्नाथ बलदेव और सुभद्रा देवी को नया रंग लगाया जाता है, इसके लिए समय लगता है। और ऐसे बताया जाता है कि भगवान जगन्नाथ बीमार पड़ जाते हैं, उनको थोड़ा सा बुखार आदि सर्दी सब हो जाती है, तो उनको उनके लिए विशेष विशेष फलों का रस और थोड़े थोड़े जड़ी बूटियां ऐसे सब खिलाए पिलाया जाता है। और उनके जो दैत भक्त हैं शबरवंशी, वही मात्र उनकी सेवा करते हैं इस समय, इसको अनवसर कहते हैं। बाकी समय जो वहां के पंडा होते हैं वो सेवा करते हैं, परंतु इस अनवसर के समय वो पंडा भी सेवा नहीं करते हैं। ये विशेष दैत होते हैं वही सेवा करते हैं। ये वैसे जगन्नाथ भगवान ने वरदान दिया था क्योंकि शबर जो थे विश्वावसु आदि उनके प्रति कृपा बरसाने के लिए। तो फिर जब 15 दिन बीतने को आते हैं, 13वें या 14वें दिन रथ यात्रा के पहले दिन, उस दिन को नव यौवन दिवस कहते हैं। और नव यौवनम दिन पर नेत्रोत्सव होता है क्योंकि अंग राग हो चुका होता है, भगवान को नया रंग लगाया जाता है। तो ये एक तरह के प्राण प्रतिष्ठा की तरह है क्योंकि अब नए रंग लगाकर आए हैं पुनः।
तो नेत्रोन्मीलन जिनके आंख पहले खोले जाते हैं, आंखों पर रंग लगाया जाता है तो खोले जाते हैं, बहुत ही सुंदर उत्सव होता है। परंतु इसके पहले महाप्रभु ने योजना बनाई कि मुझे गुंडीचा मंदिर में जाके सेवा करनी है, क्योंकि रथ यात्रा के समय क्या होता है, नीलाचल जो जगन्नाथ मंदिर है वहां से रथ में बैठकर भगवान जगन्नाथ सुंदराचल में आते हैं, गुंडीचा मंदिर जो वृंदावन के समान है। तो नीलाचल कुरुक्षेत्र या द्वारका के समान है और सुंदराचल या गुंडीचा यह वृंदावन के समान है। तो रथ यात्रा का तात्पर्य यह है कि सारे भक्त श्री कृष्ण को कुरुक्षेत्र या द्वारका से वृंदावन वापस ले आ रहे हैं। तो 8 या 9 दिनों तक भगवान जगन्नाथ बलदेव और सुभद्रा गुंडीचा मंदिर में निवास करते हैं, वहां उनकी सेवा होती है। साल में केवल 8 दिन वो वहां रहते हैं, बाकी समय जगन्नाथ मंदिर में नीलाचल में रहते हैं। तो चैतन्य महाप्रभु ने काशी मिश्र और सार्वभौम भट्टाचार्य और जो मंदिर के अधिकारी व्यक्ति थे उनको बुलाया और कहा कि मैं गुंडीचा मंदिर का मार्जन करना चाहता हूं, तो कृपया मेरी सहायता कीजिए। तो मंदिर के अधिकारी व्यक्ति ने कहा, आप तो परम स्वतंत्र हैं, आप जो करना चाहें आप कर सकते हैं और हम तो आपके दास हैं, इसलिए आपकी हर इच्छा की पूर्ति हम करेंगे। परंतु वैसे आपको ऐसी सेवा करने की क्या आवश्यकता है, मंदिर का मार्जन करना वो सब हम करवा लेंगे, लेकिन फिर भी क्योंकि आपकी इच्छा है तो हमारा कर्तव्य है कि आपकी इच्छा को पूर्ण करें। तो आप बताइए हम क्या क्या व्यवस्था करें आपके लिए, ये झाड़ू है, पानी है, ये मटके हैं, सारी व्यवस्था हम करवा दे रहे हैं। इसके बाद चैतन्य महाप्रभु ने अपने भक्तों को ले जाकर गुंडीचा मंदिर का मार्जन करवाया और इस लीला का वर्णन करने के लिए एक अलग ही प्रवचन की आवश्यकता है और कभी इसका वर्णन किया जा सकता है और इस लीला का श्रवण हम सब ने कई बार किया है। तो गुंडीचा मंदिर का मार्जन बड़े भक्ति भाव से और बहुत ही ध्यान से चैतन्य महाप्रभु के निर्देशन में भक्तों ने किया और इतना साफ हो गया सारा गुंडीचा मंदिर कि ऐसे लग रहा था कि जैसे ये सारे भक्तों के हृदय के जैसे साफ है। मंदिर को साफ रखना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, स्वच्छता ये बहुत आवश्यक है हमारे भक्ति के रास्ते में। तो खैर ऐसे गुंडीचा मंदिर का मार्जन हुआ, भगवान जगन्नाथ के लिए स्थान तैयार हुआ और अब नेत्रोत्सव का समय आ गया। नेत्रोत्सव भी बहुत ही सुंदर उत्सव है। अपने भक्तों के साथ में महाप्रभु जगन्नाथ भगवान का दर्शन करने के लिए तैयार हुए। सारे भक्त लोग बहुत ही आतुर थे भगवान का दर्शन करने के लिए, क्योंकि 15 दिन वो जब दर्शन नहीं कर पाए थे, लेकिन अब जब वो सामने आए बहुत ही उत्कंठित थे। तो किस प्रकार से कृष्णदास कविराज गोस्वामी वर्णन करते हैं, आइए हम सुनते हैं इन श्लोकों के द्वारा। ये है चैतन्य चरितामृत मध्य लीला 12वां अध्याय। कविराज गोस्वामी कहते हैं, आरदिने जगन्नाथेर नेत्रोत्सव नाम महोत्सव होइल भक्तेर प्राण समान। अगले दिन नेत्रोत्सव होना था और ये महोत्सव जो है भक्तों के प्राण के समान था। नव यौवनम दिवस के प्रातः काल में ये उत्सव मनाया जाता है। पक्ष दिन दुखी लोक प्रभुर अदर्शने दर्शन कोरिया लोक सुख पैला मने। पक्ष दिन
अर्थात 15 दिन। एक महीने में दो पक्ष होते हैं, शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष, तो पक्ष अर्थात 15 दिन। तो पक्ष दिने दिन दुखी लोक प्रभु अदर्शन है, प्रभु का अदर्शन हुआ मतलब प्रभु को दर्शन नहीं कर पाए 15 दिन। इसलिए सारे लोग जगन्नाथ पुरी में बहुत दुखी थे दर्शन न करने की वजह से। दर्शन कोरिया लोग सुख पाइला मने, और नेत्रोत्सव के समय क्योंकि उन्होंने भगवान जगन्नाथ का दर्शन किया तो उनको बहुत सुख का अनुभव हुआ। भक्तों के जीवन में ये सुख है, जो भक्त नहीं है वो नहीं समझ पाते हैं कि भक्तों को कितना आनंद आता है उनके दिव्य रूप का दर्शन करने से। प्रभुपाद जी श्रीमद् भागवत के एक तात्पर्य में कहते हैं कि जब भक्त तुलसी दल और चंदन भगवान श्री कृष्ण के विग्रह के चरण कमलों में अर्पित करता है तो उसको दिव्य आनंद की अनुभूति होती है। इससे बड़ा सुख कोई उसके जीवन में नहीं होता। परंतु जो भक्त नहीं होते हैं और जो भक्ति के तौर तरीकों से भक्ति के सिद्धांतों से परिचित नहीं होते हैं उनको समझ में नहीं आता कि ऐसे साधारण कार्य से और जिस वो विग्रह नहीं जानते से प्रतिमा सोचते हैं, ऐसे प्रतिमा को ये लोग एक तुलसी पत्ता को चंदन अर्पण करते हैं इससे इतना आनंद उनको कैसे मिलता है, क्या है इस कार्य में जिसके द्वारा उनको आनंद मिल रहा है उनको समझ में नहीं आता। तो भगवान के विग्रह के सामने खड़े होकर लंबे समय तक भक्त लोग दर्शन करते हैं और बड़े सुख का अनुभव करते हैं। जो भक्त लोग नहीं है वो नहीं समझ पाते हैं। प्रभुपाद जी एक बार भी कहते हैं कि जो परिपक्व भक्त नहीं है उनका भगवान के रूप के ऊपर उनके विग्रह के ऊपर ध्यान लंबे समय तक नहीं रह सकता, ध्यान हट जाता है, देखने के लिए भी वो धैर्य नहीं होता, धीरज नहीं होता। एक क्षण देख लिया कभी वो भी ठीक से नहीं देखते हैं। वृंदावन मंदिर में हमें अनुभव है क्योंकि प्रातः काल का भागवत कक्षा होती थी मंदिर में जगमोहन में, और जब दर्शन के लिए दरवाजे खुले जाते थे तो लोग कतार में आते थे दर्शन करने के लिए। कई लोग हैं जो प्राय दर्शन करते भी नहीं थे, भगवान की ओर मुख करते भी नहीं थे, केवल मंदिर में क्या चल रहा है उसे देख के चलते चलते चल जाते थे। आए हैं मंदिर में दर्शन करने के लिए लेकिन यहाँ वहां लोगों को देखते रहे, विदेशी लोग हैं यार, ये भी हैं वो भी हैं, क्या है ऊपर क्या है कहाँ, अरे भगवान का दर्शन करना चाहिए ना, मंदिर में आए हो तब। और जब खड़े भी हो जाते हैं तो ध्यान से नहीं देख पाते, बातचीत कर रहे होते हैं, मोबाइल फोन देखने लग जाते हैं। तो जो सच्चे भक्त होते हैं वो जब भगवान के विग्रह का दर्शन करते हैं उनको बहुत सुख मिलता है, बहुत आनंद मिलता है। भक्तों का आनंद यही है, इसके अतिरिक्त और कोई चीज देखने से भक्तों को आनंद नहीं मिलता, चाहे वो टीवी के सिनेमा हो या ये सब चीजें, बाहर की चीजें देखने में कोई रुचि नहीं, कोई आनंद नहीं होता भक्तों को। यदि हमें सुख मिलता है इन चीजों से हमें जानना चाहिए कि हमारी भक्ति अभी परिपक्व नहीं हुई है। तो क्या करना चाहिए, मंदिर में आके ज्यादा भगवान के सामने बैठना चाहिए, दर्शन कर लेना चाहिए। दर्शन करते करते रहने से धीरे धीरे से वो आकर्षण बढ़ जाता है। तो चैतन्य महाप्रभु के भक्त वृंद के चरण कमलों में हमें चलना चाहिए। तो ऐसे यहाँ कविराज गोस्वामी बताते हैं कि भक्त लोग बहुत ही प्रसन्न हुए। महाप्रभु सुखिलन सब भक्तगण
जगन्नाथ दर्शन कोरी लागा मन, तो नेत्रोत्सव के दिन बड़े सुख से बड़े आनंद से महाप्रभु सब भक्त कण लोना सब भक्तों को लेकर कहां चले गए, जगन्नाथ दर्शन कोरी लागा मन। बड़े आनंद से महाप्रभु ने सारे भक्तों को बुलाया और कहा कि आज नेत्रोत्सव है, आज भगवान 15 दिन के बाद दर्शन देने वाले हैं, चलो हम सब साथ में जाते हैं जगन्नाथ भगवान का दर्शन करने के लिए, चलो चलो चलो। सारे भक्त बहुत ही उत्तेजित थे, बहुत ही हर्षित थे, आज हमें 15 दिन के बाद जगन्नाथ भगवान का दर्शन मिल रहा है। तो जब हम भी मंदिर आते हैं हमारी भी भावना ऐसी होनी चाहिए, ऐसे ही उत्कंठा हमारे हृदय में भी होनी चाहिए। और जब कई दिनों तक हम मंदिर नहीं आ पाते हैं तो हमें भी ऐसे ही दुख लगना चाहिए जैसे यह महाप्रभु के पार्षदों को हुआ। और हमेशा वो आतुरता रहनी चाहिए कि कब हम जा पाएंगे, कब मंदिर में जाएंगे, कब राधा गोकुलानंद के, जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा और गौर निताई के दर्शन कर पाएंगे। आगे काशीश्वर जाए लोकनी मारिया, पाछे गोविंद जाए जल करंग लोना। तो चैतन्य महाप्रभु जब मंदिर में दर्शन करने के लिए गए तो काशीश्वर पंडित उनके जो शिष्य थे उनके पार्षद थे वो बहुत बलवान थे, वो हमेशा महाप्रभु के सामने जाते थे क्योंकि महाप्रभु को देखने के लिए उनके चरण कमलों का स्पर्श करने के लिए बहुत भीड़ हो जाती थी। तो काशीश्वर उनको दूर रखते थे, अपने शक्तिशाली भुजाओं से उनको दूर रखते थे ताकि महाप्रभु को आगे चलने में कोई अड़चन न हो। और गोविंद जो है उनके सेवक वो पीछे चल रहे थे उनकी कमंडल आदि धारण करके। प्रभुर आगे पूरी भारती दुहर गमन, स्वरूप अद्वैत दुहर पार्षद जन। तो जैसे महाप्रभु मंदिर की ओर चलते गए परमानंद पुरी और ब्रह्मानंद भारती जो सन्यासी थे वो उनके आगे आगे चलते गए और उनके बाएं तरफ दाहिनी तरफ स्वरूप दामोदर और अद्वैत आचार्य। पाछे पाछे चोरी जाए यार भक्त गण, उत्कंठाते गया सब जगन्नाथ भवन। तो महाप्रभु के पीछे पीछे सारे भक्तगण चलते आए, उत्कंठाते गया सब जगन्नाथ दर्शन। ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है उत्कंठा। उत्कंठा का मतलब है बहुत ही ज्यादा आतुर होना। भगवान कृष्ण के प्रेम को यदि हमें प्राप्त करना है, ऐसे चैतन्य महाप्रभु ने सिखलाया है कि हमारे हृदय में भी ऐसे ही उत्कंठा होनी चाहिए। केवल एक यांत्रिक ढंग से करते रहने से कृष्ण प्रेम नहीं मिलेगा, वो आतुरता प्राप्त करने के लिए हमें प्रयास करना चाहिए। कृष्ण भक्ति रस भाविता मति, यदि हमें वो कृष्ण भक्ति का रस चाहिए, क्रियते कुतोपि लभ्यते, उसे खरीद लो, जहां भी वो उपलब्ध है वहां से उसे खरीद लो। लौल्यम तत्र लौल्यम अपि मूल्यम एकलम, वो लौल्य जो है वो उत्कंठा है, वो आतुरता है, वो एकमात्र कीमत है जिससे कि हम ये कृष्ण भक्ति के रस को खरीद सकते हैं। जन्म कोटि सुकृते न लभ्यते, कोटि कोटि जन्मों से हम पुण्य करते रहे ऐसे पुण्य कार्यों से भी हम उस भक्ति रस को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे उत्कंठा के बाद बिल्व मंगल ठाकुर बताते हैं, आशास्ते मम लोचनम व्रज शिशोर मूर्ति ही जगत मोहिनी। मेरी आंखें, बिल्व मंगल ठाकुर कहते हैं, आशास्ते मम लोचनम, मम लोचन मेरी आंखें आशास्ते बहुत तीव्रता से चाह रही हैं। क्या चाह रही हैं? व्रज शिशोर मूर्ति ही
देखने के लिए व्रज शिशु, व्रज के जो वो बालक हैं कृष्ण, उनकी मूर्ति, उनके सुंदर रूप को देखना चाहता हूं मैं। मेरी आंखें तरस रही हैं इस सुंदर रूप को देखने के लिए, जो कि जगत को मोहित करता है ये रूप, जगत मोहिनी। तो ऐसे जितने भी बड़े बड़े वैष्णव आचार्य हुए हैं, उन्होंने अपने रचनाओं में और अपने जीवन से ये हमें बतलाया है कि भगवान के सुंदर रूप का दर्शन करते समय हमारी कैसी भावना होनी चाहिए, हमें कैसे लालायित होना चाहिए उनके रूप का दर्शन करने के लिए। और अब तो 9 बज गए हैं, आप सबको अपने अपने कार्यों में भी जाना है, तो ये सुंदर कथा को हम और भगवान जगन्नाथ के सौंदर्य का वर्णन किस तरह से कविराज गोस्वामी करते हैं, इसकी चर्चा हम कल करेंगे। श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा मई की जय। श्री गौरांग महाप्रभु की जय। गौर प्रेमानंदे हरे कृष्णा। धन्यवाद।